हेलो दोस्तों, DRX बाबा में आपका स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए सूखी खांसी की सिरप और कैप्सूल्स। कितनी भी पुरानी आपकी सूखी खांसी हो, आप दवा करके थक चुके हो, आपको आराम नहीं मिल रहा, तो आप इन दोनों दवाइयों का इस्तेमाल करेंगे, आपको पूरा आराम मिलेगा। आइए देखते हैं। ये कैप्सूल्स है रेसिपी जॉय डी, ये स्मार्ट कंपनी की होती है। ये 5 रुपये की एक कैप्सूल पड़ती है। ये देखिए, इसमें अगर आपका रनिंग नोज़ है, अगर गले में भी दिक्कत है, जुकाम भी बहुत ज़्यादा है, तब भी ये आपको उसमें बहुत अच्छी काम करती है। इसमें डेक्स्ट्रामेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड, फेनरमाइन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरमफेनरमाइन मेलेट होता है, जिससे रनिंग नोज़ में भी बहुत अच्छी काम करती है। और दूसरे नंबर पे आती है फेंसिडिल LR। इसमें लियोक्लोपेरास्टीन फेंटिजोएट सस्पेंसन होता है। इसमें कोडीन भी नहीं होता है, अल्कोहल भी नहीं होता है। ये एक सेफ़ और अच्छी सिरप है। कितनी भी सूखी पुरानी खांसी हो, अगर आपको ये सिरप और ये कैप्सूल इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। कोशिश करिए कि आप सेम टाइम पर सिरप लीजिए, क्योंकि सेम टाइम पर लेने से आपको फ़ायदा मिल जाएगा, बहुत जल्दी आराम मिलेगा। और लगभग इसको 7 दिन तक लगातार ही लेते रहें, ज़्यादा बेटर होगा। और ये दवा लेने से पहले आप एक बार जहाँ से दवा ले रहे हैं, जिसको भी खाना, उस कंडीशन के हिसाब से इसकी डोज निर्धारित की जाती है। तो आप एक बार केमिस्ट या फार्मासिस्ट से सलाह ज़रूर लें। इन दोनों दवाइयों के बारे में देखिए।